हे गाइस, एक बार फिर से आप सभी को इस चैनल पर दिल से स्वागत करता हूँ। तो बिना देर किए चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। वेलकम टू रैंडम इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। नंबर 1। दोस्तों, अगर आप जापान में अकेले बोर फील कर रहे हो तो आप प्रति घंटे $10 की हिसाब से एक जापानीज मिडिल एज पर्सन को हायर कर सकते हो। नंबर 2। दोस्तों, माइक जॉर्डन का एयर जॉर्डन शूज़ NBA द्वारा बैन किया गया था, लेकिन फिर भी वो उन शूज़ पहनकर खेलने उतरते थे क्योंकि हर एक खेल में नाइकी कंपनी ने पेनाल्टी का भुगतान करने के लिए राजी था। नंबर 3। दोस्तों, रशिया की मॉस्को शहर में हर एक दिन एक ही समय मेट्रो का सवारी कुछ आवारा कुत्ते भी करते हैं। नंबर 4। दोस्तों, गेम ऑफ थ्रोन्स के 4th, 5th एंड 6th सीजन का हर एक एपिसोड निर्माण करने के लिए ऑन एन एवरेज 6 मिलियन के खर्च आए थे। नंबर 5। दोस्तों, अगर अमेरिका अपनी मिलिट्री बजट 85% तक रिड्यूस भी कर देती है तब भी अमेरिका की मिलिट्री बजट वर्ल्ड का सबसे बड़ा मिलिट्री बजट रहेगा। नंबर 6। दोस्तों, रशिया जो प्लूटो की लगभग सेम साइज की ही है। नंबर 7। दोस्तों, सबसे लंबा फेसबुक कन्वर्सेशन की रिकॉर्ड है तावर काजी के नाम, जिन्होंने अपनी फ्रेंड की स्टेटस में 5,84,444 बार कमेंट किया था। नंबर 8। दोस्तों, ऐसा अनुमान किया जा रहा है कि पृथ्वी की हीलियम सप्लाई 2030 तक ख़त्म हो सकता है। तब किसी भी पार्टी के लिए एक हीलियम बैलून की कीमत लगभग $90 पड़ सकता है। नंबर 9। दोस्तों, औसतन 12 नवजात शिशु को हर दिन गलत माता पिता के पास दिए जाते हैं। नंबर 10। दोस्तों, हर 4 में से एक अमेरिकी कभी ना कभी टीवी पर दिखाई दिए हैं। नंबर 11। दोस्तों, मेक्सिको में डुरांगो रेगिस्तान में एक डरावना जगह है जो जोन ऑफ साइलेंस नाम से भी जाना जाता है। वहाँ पर आप कोई रेडियो या टीवी कुछ भी सिग्नल नहीं पाओगे। स्थानीय लोगों का कहना है कि कभी कभी आसमान में वहाँ पर आग का गोले भी दिखाई देते हैं। नंबर 12। दोस्तों, हर साल आपकी बॉडी में लगभग 98% एटम को रिप्लेस किया जाता है। नंबर 13। दोस्तों, मिसबिहेवियर की पनिशमेंट के रूप में थाई पुलिस को पिंक कलर की हेलो किटी आर्चेस पहनना पड़ता है। नंबर 14। दोस्तों, आपको मालूम है कि बाइबल जो सबसे ज़्यादा बिकने वाली किताब है। नंबर 15। दोस्तों, एक रिसर्च से पता चला था कि इंडिया की मुंबई शहर में पूरा दिन सांस लेना 2.5 पैकेट सिगरेट पीने की बराबर था। नंबर 16। दोस्तों, यूनाइटेड स्टेट में रियल फ्लेमिंगो की तुलना में प्लास्टिक की फ्लेमिंगो ज़्यादा मात्रा में मौजूद हैं। नंबर 17। दोस्तों, नेचुरली कोई ब्लू फूड नहीं होता है, ब्लूबेरीज भी नहीं, ब्लूबेरी जो पर्पल कलर की होता है। नंबर 18। दोस्तों, अक्सर लोग किसी भी पब्लिक पूल में स्विमिंग करने के दौरान ऑन एन एवरेज 1.5 लीटर यूरिन को निगल जाते हैं। नंबर 19। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया की 5 से लेकर $100 की हर एक नोट प्लास्टिक की बने हुए हैं। नंबर 20। दोस्तों, अगर आप अपनी छींक को दबाने की कोशिश करते हो तो उससे आपकी हेड और नेक की ब्लड वेसल्स रैप्चर होके आपकी जान जा सकता है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना है
और इस बेल आइकन को भी दबा देना है ताकि आगे का कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे फिट।